Hello students, after explanation of chapter 8, now we will discuss book exercise on page number 89 of chapter 8. The first is identify and name the following. The first one is organ system that helps to transport substances. Which organ system help to transport substances? कौन सा ऑर्गन सिस्टम जो है सब्सटेंसेस जैसे न्यूट्रिएंट्स, वाटर, ऑक्सीजन को हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्ट करता है? तो करेक्ट आंसर इज सर्कुलेटरी सिस्टम. सर्कुलेटरी सिस्टम, CIRCULATORY SYSTEMS, सर्कुलेटरी सिस्टम. नाउ नेक्स्ट इज organ system that helps to remove waste formed inside the body. कौन सा ऐसा system है हमारी body के अंदर जो waste को हमारी body से remove करने में help करता है? तो correct answer is excretory system. Excretory system, EXCRETORY, excretory system, SYSTEM, excretory system. Next is a muscular organ that pumps blood to all parts of the body. कौन सा ऐसा muscular organ है जो blood को pump करता है, means blood छोड़ता है पूरी body में? तो correct answer is heart, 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 HEART. Now fourth one is a fluid that forms a medium to transport substances. Fluid का meaning होता है liquid substances. कौन सा ऐसा liquid substance है जो substances को transport करता है? Substances means उस blood में क्या contain होता है, nutrients होते हैं, oxygen होता है, water होता है और other waste product होते हैं. तो ए फ्लूड दैट फॉर्म्स ए मीडियम टू ट्रांसपोर्ट सब्सटेंसेस, देन आंसर इज ब्लड, BLOOD, ब्लड. फिफ्थ वन इज थिन ट्यूब्स दैट रन थ्रू द इंटायर बॉडी टू ट्रांसपोर्ट ब्लड. तो करेक्ट आंसर इज ब्लड वेसल्स. ब्लड वेसल्स का मीनिंग होता है थिन ट्यूब्स दैट कैरी ब्लड. थिन ब्लड वेसल्स में क्या चलता है, क्या रन करता है? ब्लड. ओके, और ब्लड वेसल्स जो है हमारी पूरी बॉडीज में होती हैं. ओके, द थिन ट्यूब्स दैट रन थ्रू द इंटायर बॉडी टू ट्रांसपोर्ट ब्लड. तो करेक्ट आंसर इज ब्लड वेसल्स. ब्लड वेसल्स मीन्स थिन ट्यूब्स. थिन ट्यूब्स दैट कैरी ब्लड विद इन द बॉडी. ब्लड वेसल्स में क्या रन करता है? ब्लड. तो करेक्ट आंसर इज ब्लड वेसल्स. नाउ वी विल डिस्कस exercise on page number 91. The first question is fill in the blanks with the correct words. The first one is blank organism या organ system work together so that our body can function normally. Function का meaning होता है work. तो correct answer is organ systems. Organ systems, organ systems work together so that our body can work या can function normally. Second is the blank circulatory या excretory system helps to transport substances within the body. Which system help to transport substances within the body? कौन सा system है जो substances जैसे nutrient, water, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है पूरी बॉडी में? सर्कुलेटरी सिस्टम. सर्कुलेटरी सिस्टम, CIRCULATORY, सर्कुलेटरी सिस्टम. नेक्स्ट वन इज ब्लैंक हार्ट या ब्लड इज ए फ्लूड दैट इज कैरिड बाई ब्लड वेसल्स टू ऑल पार्ट्स ऑफ द बॉडी. ब्लड क्या है? फ्लूड है, लिक्विड सब्सटेंस है. ओके, तो करेक्ट आंसर इज ब्लड, BLOOD, ब्लड. ब्लड इज ए फ्लूड
that is carried by blood vessels to all parts of the body. Now, fourth one is the blank, circulatory or excretory system is an organ system that helps in getting rid of waste formed inside our body. कौन सा system जो है हमारी body के अंदर है जो waste जो भी form होता है body में उसको बाहर निकालने में getting rid का मतलब होता है remove करना remove करने में help करता है तो correct answer is excretory system. Excretory system excretory excretory system. Fifth one is the formation of urine take place in the blank heart या kidneys. Okay, तो correct answer is kidneys. Kidneys जो है blood को purify करती हैं और क्या waste form करती हैं urine. Formation of urine take place in the kidneys. Now next question is match the following. The first one is circulatory system. The correct answer is C. Transport of substances. Second is excretory system. Removing the waste. So second answer hoga D. Removal of wastes. Third is arteries and veins. Arteries and veins kya hai? Blood vessels hai. Blue color ki jo थिन ट्यूब्स होती हैं उसको हम वीन्स कहते हैं रेड कलर की जो होती हैं उनको हम आर्टरीज कहते हैं तो आर्टरीज एंड वीन्स आर ब्लड वेसल्स तो करेक्ट आंसर इज बी थर्ड का बी ब्लड वेसल्स फोर्थ वन इज किडनीज किडनीज जो है ब्लड को प्यूरीफाई करती हैं और क्या फॉर्म करती हैं यूरिन तो फोर्थ का ई यूरिन फॉर्मेशन फिफ्थ वन इज हार्ट एच ई ए आर टी हार्ट हार्ट का क्या होगा पंपिंग ऑर्गन ब्लड को पंप करता है तो फिफ्थ का ए आंसर नेक्स्ट क्वेश्चन इज चूज द करेक्ट ऑप्शन तो फर्स्ट वन इज विच ऑफ दीज आर ट्रांसपोर्टेड बाय ब्लड ब्लड में क्या कंटेन होता है जो पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट होता है न्यूट्रिएंट्स होता है वाटर होता है ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड होता है या ऑल ऑफ दीज तो करेक्ट आंसर इज ऑल ऑफ दीज डी इज द करेक्ट आंसर सेकंड इज विच ऑफ दीज आर कॉल्ड ब्लड वेसल्स फर्स्ट वन इज यूरेटर्स एंड किडनीज सेकंड इज हार्ट एंड ब्लड थर्ड वन इज आर्टरीज एंड वीन्स नेक्स्ट वन इज यूरेथ्रा एंड ब्लैडर करेक्ट आंसर इज सी आर्टरीज एंड वीन्स आर्टरीज और वीन्स क्या हैं ब्लड वेसल्स हैं हमारी बॉडी में जो ब्लू कलर की होती हैं थिन ट्यूब उनको हम वीन्स कहते हैं रेड कलर की जो थिन ट्यूब्स होते हैं उनको हम आर्टरीज कहते हैं थर्ड वन इज विच ऑफ दीज हेल्प इन गेटिंग रिड का मीनिंग होता है रिमूव विच ऑफ दीज हेल्प इन रिमूविंग वेस्ट फ्रॉम द बॉडी तो करेक्ट आंसर इज सी excretory system excretory system C is correct answer which of these is not a part of the excretory system कौन सा part नहीं excretory का system का तो first part जो excretory system का होता है वो kidney होता है second ureter होता है third जो है urinary bladder होता है fourth one क्या होता है ureters but heart and blood vessels are not a part of excretory system the correct answer is D heart and blood vessels fifth one is which of these organs store urine the correct answer is B urinary bladder is a hollow muscular organ that store urine urinary bladder में जो है यूरिन जो है स्टोर होता है सिक्स्थ वन इज विच ऑफ दीज इज नॉट ए पार्ट ऑफ द सर्कुलेटरी सिस्टम इन फोर ऑप्शन में से सर्कुलेटरी सिस्टम का कौन पार्ट नहीं होता है तो करेक्ट आंसर इज डी किडनीज के आई डी एन ई वाई एस किडनी इज ए पार्ट ऑफ एक्सक्रेटरी सिस्टम सेवन्थ वन इज वेयर डज यूरिन गेट फॉर्म्ड तो करेक्ट आंसर इज ए किडनीज Kidneys, A is the correct answer. Eighth one is, which of these is a process by which waste are removed by body? The correct answer is C, excretion. Excretion, E-X-C-R-E-T-I-O-N, excretion. Now, next question is, give two examples for each of the following. The first one is,
organ systems of the body. The first one is excretory system and second one is circulatory system. Excretory system, excretory system. Excretory system जो है waste को remove करने में help करता है. सर्कुलेटरी सिस्टम circulatory, सर्कुलेटरी सिस्टम. सर्कुलेटरी सिस्टम जो है सब्सटेंसेस को ट्रांसपोर्ट करता है विद इन द बॉडी. नाउ नेक्स्ट इज ऑर्गन्स ऑफ द सर्कुलेटरी सिस्टम. ओके, एनी टू ऑर्गन्स के नाम बताने हैं सर्कुलेटरी सिस्टम के. तो फर्स्ट वन इज हार्ट, HEART. नेक्स्ट वन इज ब्लड वेसल्स, BLOOD VESSELS. ब्लड वेसल्स. नेक्स्ट वन इज सब्सटेंसेस दैट गेट ट्रांसपोर्टेड विद इन द सिस्टम. ब्लड में कौन से सब्सटेंसेस कंटेन होते हैं जो ट्रांसपोर्ट होते हैं. तो फर्स्ट वन इज वाटर, WATER. और नेक्स्ट वन इज ऑक्सीजन, OXYGEN. आप न्यूट्रिएंट्स भी लिख सकते हो, NUTRIENTS. नाउ नेक्स्ट इज ब्लड वेसल्स. फर्स्ट एग्जांपल इज आर्टरीज, ARTERIES, आर्टरीज. नेक्स्ट एग्जांपल इज वीन्स, VEINS, वीन्स. नाउ फिफ्थ वन इज organs of the excretory system. Kidney, KIDNEY, kidney. Kidney blood को purify करती है, क्या form करती है? Urine. Next organ is ureter, URETER. Ureter, a pair of tube through which urine passes and store to urinary bladder. Okay, the two parts of excretory system are kidney and ureter. Now we will discuss short question answer. The first one is name the different things that blood help to transport within the body. Blood में कौन से ऐसी substances या things होते हैं जो transport होते हैं पूरी body में. तो correct answer is blood helps to transport nutrients, water, oxygen, carbon dioxide and waste products. Bloods help to transport nutrients, water, oxygen, carbon dioxide and waste products. Now next question is what are the three types of blood vessels? The three types of blood vessels are arteries, ARTERIES, arteries. Second is veins, VENS. And third one is capillaries, CAPILLARIES, capillaries. What is the function of arteries? Arteries are blood vessels that carry blood from heart to different parts of the body. Veins are also blood vessels that carry blood from different parts of the body to heart. Or what is the function of capillaries? Capillary is a tiny tube that connect arteries to veins. हमारी बॉडी में थ्री टाइप्स के ब्लड वेसल्स होते हैं. रेड कलर की थिन ट्यूब्स को हम आर्टरीज कहते हैं, ब्लू कलर की थिन ट्यूब्स को हम वीन्स कहते हैं, और आर्टरीज को वीन के साथ कौन कनेक्ट करता है? कैपिलरीज, CAPILLARIES, कैपिलरीज. नेक्स्ट क्वेश्चन इज नेम all parts of the excretory system. Answer, the parts of the excretory system are number 1 kidney, number 2 ureter, number 3 urinary bladder, number 4 urethra. What is the function of kidney? Kidney filter out the waste from blood to form urine. Kidney हमारे blood को purify करती है, और क्या form करती है? यूरिन. यूरिन तब यूरेटर से होकर कहाँ जाता है? यूरिनरी ब्लेडर में. यूरेटर जो है दो ट्यूब्स होती हैं जो किडनी के साथ अटैच होती हैं, और यूरिन कहाँ पर स्टोर होता है? यूरिनरी ब्लेडर में. यूरिनरी ब्लेडर जो है होलो मस्कुलर
ऑर्गन है जिसमें यूरिन स्टोर होता है। और व्हाट इज द फंक्शन ऑफ यूरेथ्रा, यूरेथ्रा एक ट्यूब होती है जिसके थ्रू आप यूरिन को अपनी बॉडी से क्या कर देते हो, रिमूव कर देते हो। ओके, तो दीज आर द पार्ट्स ऑफ द एक्सक्रेटरी सिस्टम। नाउ वी विल डिस्कस लॉन्ग क्वेश्चन आंसर। तो फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन इज व्हाट डू ऑर्गन सिस्टम्स डू फॉर द बॉडी, नेम एनी थ्री ऑर्गन सिस्टम्स ऑफ द ह्यूमन बॉडी। आंसर इज ऑर्गन सिस्टम्स वर्क टुगेदर सो दैट आवर बॉडी कैन फंक्शन नॉर्मली। सभी ऑर्गन सिस्टम जो है हमारी बॉडी के अंदर इकट्ठा वर्क करते हैं। थ्री ऑर्गन सिस्टम्स ऑफ द ह्यूमन बॉडी आर सर्कुलेटरी सिस्टम, एक्सक्रेटरी सिस्टम एंड स्केलेटल सिस्टम। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज डिफरेंस बिटवीन द रोल ऑफ एक्सक्रेटरी सिस्टम एंड सर्कुलेटरी सिस्टम इन द बॉडी। आंसर एक्सक्रेटरी सिस्टम। एक्सक्रेटरी सिस्टम हेल्प इन रिमूविंग ऑफ वेस्ट फॉर्म्ड इनसाइड आवर बॉडी। हमारी बॉडी से वेस्ट को रिमूव करने में एक्सक्रेटरी सिस्टम हेल्प करता है। नेक्स्ट इज सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम हेल्प्स टू ट्रांसपोर्ट सब्सटेंसेस विद इन द बॉडी। सर्कुलेटरी सिस्टम जो है सब्सटेंसेस सच एज ऑक्सीजन, वाटर, न्यूट्रिएंट्स, कार्बन डाइऑक्साइड और अदर वेस्ट प्रोडक्ट को ट्रांसपोर्ट करता है पूरी बॉडी में, और ये ब्लड में कंटेन होते हैं। ये सारे सब्सटेंसेस जो हैं ब्लड में कंटेन होते हैं। स्टूडेंट्स रीड द शॉर्ट एंड लॉन्ग क्वेश्चन आंसर एंड राइट इन फेयर नोटबुक। थैंक यू।